हेलो सोनू जी। महक दोस्ती की प्यार से कम नहीं होती कि सोनू जी, महक दोस्ती की प्यार से कम नहीं होती। इश्क से ज़िंदगी शुरू या ख़त्म नहीं होती। अगर साथ हो ज़िंदगी में अच्छे दोस्तों का, कि अगर साथ हो ज़िंदगी में अच्छे दोस्तों का, तो यह ज़िंदगी भी जन्नत से कम नहीं होती। तो यह ज़िंदगी भी जन्नत से कम नहीं होती सोनू जी।